हर झुग्गी की प्लानिंग करके बैठे हैं ये लोग। 5 साल तो छोड़ो, 1 साल के अंदर दिल्ली की सारी झुग्गियां ना तोड़ दें तो। अगर बीजेपी को वोट दे दिया दिल्ली के झुग्गी वालों ने, देख लेना तुम अपनी आत्महत्या के ऊपर साइन कर रहे हो। कहाँ जाएगा हम लोग? हम कहाँ जाएंगे, कहाँ जाएंगे? ये सब पार्टी जान तो मार गया, जान तो मार गया, जान तो मार गया। ये जो आप भारी संख्या में सुरक्षा बल देख रहे हैं और घरों के तोड़फोड़ को देख रहे हैं, इस जगह का नाम मद्रासी कैंप है, जो दिल्ली के जंगपुरा में स्थित है।